हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू इजी कुकिंग विद एकता। जानने के लिए कि कौन सी अपकमिंग रेसिपीज आ रही हैं, सब्सक्राइब करना ना। हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू इजी कुकिंग विद एकता। आज एक ब्रेकफास्ट रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। रेसिपी का नाम है उपमा, रवा उपमा। आज हम बनाना सीखेंगे। बहुत इजी है ये बनाना। एक बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक बड़ा चम्मच नमक, फ्रेश करी पत्ते, यहाँ पर कुछ स्लाइस्ड कैप्सिकम मैंने ली है, येलो और रेड। आप चाहें तो इनको स्किप कर सकते हैं, प्योरली ऑप्शनल है। एक बड़ा टमेटो जिसको स्लाइस कर लिया है, एक बड़े अनियन। तड़के के लिए यहाँ पे हमने लिए हैं हाफ टेबल स्पून चना दाल, हाफ टेबल स्पून उड़द दाल, थोड़े से पीनट्स, थोड़ी सी फ्रेश बड़ी साबुत लाल मिर्ची, ये है एक बड़ा चम्मच राई। और आप चाहें तो प्लेन रवा भी ले सकते हैं या फिर इस तरह का एक रवा मिक्सचर ले सकते हैं। रवा इडली मिक्सचर MTR में अवेलेबल है, ये वही सेम मिक्सचर मैंने लिया है। और हमें चाहिए होगा यहाँ पर पानी। जितना रवा आप लेंगे उसका 3 गुना पानी आप लेंगे। तो यहाँ पे हम 3 बड़े कप, सिमिलर कप से जिससे आपने रवा का मेजरमेंट किया है उतना पानी लेंगे। ऑयल हमें चाहिए होगा लगभग 1 से 2 टेबल स्पून और 1 से 2 टेबल स्पून ही देसी घी। सबसे पहले एक पैन में 3 बड़े कप पानी को उबाल लें। इस पानी को हम यूज़ करेंगे उपमा बनाने के लिए। और एक कढ़ाई में 1 से 2 बड़े चम्मच देसी घी लें, उसे गर्म कर लें। गर्म हो जाने पर जो रवा आपने लिया था वो इसमें डाल दें और इसको हल्का सा लाइट ब्राउन कलर में रोस्ट कर लें। लाइट ब्राउन कलर आने तक इस रवा को आप रोस्ट करेंगे हल्की गैस पर। जैसे ही सूजी भुनने की स्मेल आने लगे और सूजी अपना कलर हल्का सा चेंज कर ले, बहुत डार्क ब्राउन नहीं चाहिए, आप गैस को स्विच ऑफ कर दें और इस सूजी को निकाल लें। अब तड़का बनाने की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में अब एक बड़ा चम्मच ऑयल लें, रिफाइंड ऑयल या ऑलिव ऑयल कुछ भी, उसे गर्म कर लें और उसमें ऐड कर दें पीनट्स और इनको हल्का सा रोस्ट कर लें। ये देखिए पीनट्स रोस्ट हो गए हैं। अब उसी ऑयल में गैस को एकदम स्लो कर दें। करी पत्ता, बड़ी साबुत लाल मिर्ची और राई के दानों को एक साथ डालें। सब चीज़ों को अच्छे से मिला दें। प्याज को हल्का लाइट ब्राउन होने तक भून लें। प्याज हल्के से भून जाए, इसमें ऐड कर दें शिमला मिर्च, फिर चला दें। शिमला मिर्च भी गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लेती है, तकरीबन 2 से 3 मिनट में गल जाएगी। इसको ढक कर पकाएं। 3 मिनट के बाद अब इसमें ऐड करें नमक और लाल मिर्ची। लाल मिर्ची को स्किप कर सकते हैं और सिर्फ हरी मिर्च को यहाँ यूज़ कर सकते हैं, बट लाल मिर्च बहुत अच्छा कलर देती है उपमा में, इसलिए मैंने ये ऐड किया है। अब ऐड कर दें टमाटर। चीज़ों को फिर से ऐसे चलाएं। टमाटर जब तक हल्के से मशी ना हो जाए, यानी सॉफ्ट ना हो जाए, उनको पकने दें। सब सब्जियां पक चुकी हैं। आपको ध्यान होगा मैंने शुरू में आपको उड़द दाल और चने की दाल दिखाई थी, पर अपने मिक्सचर में ऐड नहीं करी। जिस टाइम आप तड़का बनाते हैं टाइम आप उसको ऐड करते हैं, बट जो मैंने मिक्सचर लिया था सूजी का उसमें ऑलरेडी सब कुछ था, इसलिए मैंने ऐड नहीं करी। गैस को एकदम लो रखें। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और चलाते जाएंगे और जब तक ये पानी पूरा डिज़ोल्व न हो जाए इस उपमा को पकने दें। ये देखिए सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। कितना प्रिटी कलर आया है उपमा का। ऐड करेंगे लेमन जूस और पीनट्स। अगर आपके पास हरा धनिया है वो भी ऐड करें। मिक्स कर दें। पहले 5 मिनट के लिए ढककर पकाएं और हमारा उपमा बनकर रेडी है। अब टाइम है इसकी प्लेटिंग की। Here you go। प्लेटिंग के साथ उपमा हमारा प्रेजेंटेशन के लिए एकदम रेडी है। आई होप आपको ये इजी टू मेक वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। वीडियो को लाइक भी करें, अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।